हेलो एवरीवन, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल शंकर नाथ एजुकेशन पॉइंट पर। दोस्तों, एक और भर्ती से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन मैं आपके लिए लेकर आया हूं, जो आपकी यूपी पीएससी ये उत्तर प्रदेश के अंदर दोस्तों आरओ एंड एआरओ की भर्ती है। उसकी दोस्तों क्या है, जो टाइपिंग टेस्ट है उसकी जो तिथियां हैं, डेट है, वो एग्ज़ाम डेट आ गई है। यदि चैनल पर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा। देखिए दोस्तों, कार्यालय उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग, पत्र संख्या 93/7 ई 4/2022 23, प्रयागराज, दिनांक 9 सितंबर 2022। विज्ञप्ति: समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी, सामान्य विशेष चयन परीक्षा 2021 की कंप्यूटर टाइपिंग परीक्षा दिनांक 11 आपकी अक्टूबर से 14 अक्टूबर 2022 तक आयोजित की जाएगी। कंप्यूटर टाइपिंग परीक्षा से संबंधित विस्तृत कार्यक्रम की सूचना विज्ञप्ति के माध्यम से दे दी जाएगी। तो देखिए, 11 अक्टूबर 2022 से 14 अक्टूबर 2022 तक उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग में आरओ और एआरओ के जो टाइपिंग टेस्ट है दोस्तों, उसकी जो है ना ये एग्ज़ाम डेट है। आरओ और एआरओ की ये टाइपिंग टेस्ट की आपकी एग्ज़ाम डेट रहेगी। ध्यान दीजिएगा, जो भी कैंडिडेट इसमें चयनित हुए हैं, जो परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं, आपके टाइपिंग टेस्ट की तैयारी कर रहे हैं, तो उनको अपनी डेट का ध्यान रखिए। अभी आपके एडमिट कार्ड जैसे ही आएंगे बता दिया जाएगा। एक वीक पहले आपके लगभग एडमिट कार्ड आ जाएंगे। तो 11 अक्टूबर से 14 अक्टूबर के बीच 3 से 4 दिन आपकी टाइपिंग टेस्ट रहेगी उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग में। तो दोस्तों, ये वीडियो में ये इन्फॉर्मेशन मैंने आपके सामने शेयर की। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही दोस्तों। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।